नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोहित कुमार है। कैसे हैं आप सब दोस्तों? क्या आप अपने मोबाइल की पुरानी रिंगटोन से बोर हो गए हो? दोस्तों, जैसा कि आपने ध्यान दिया होगा कि तकरीबन हम सभी के फ़ोन की रिंगटोन एक ही जैसी होती है। जैसे हम कभी कहीं पे साथ में होते हैं 2 4 10 लोग, तो दोस्तों जैसे 2-3 लोगों का एक ही साथ फ़ोन बजता है तो हमें पता ही नहीं चलता है कि किसका फ़ोन बज रहा है। दोस्तों, तकरीबन हम सभी के फ़ोन की रिंगटोन एक ही जैसी होती है। तो दोस्तों इसका सलूशन मैंने निकाल लिया है। दोस्तों, इसके लिए हमें एक ऐप डाउनलोड करना होगा। तो चलिए वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते हुए अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं। दोस्तों, चलने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा। अगर आपने हमारा चैनल सुपर टेक हिंदी अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। दोस्तों, इसके लिए आपको इस रेड बटन पे क्लिक करना होगा। दोस्तों, आपके वीडियो के नीचे दिख रहा होगा, इस पे हम डेली टेक वीडियोस डालते हैं जो आपके बहुत काम आएंगी। दोस्तों, देर ना करें और सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। दोस्तों, इसके लिए हमें प्ले स्टोर में जाना पड़ेगा और यहाँ पे सर्च लिखना पड़ेगा 3D साउंड्स रिंगटोन और इसको सर्च करना पड़ेगा। और जो फर्स्ट वाली ये ऐप है, इसे हम ओपन करेंगे। अब दोस्तों, मैं इसको इंस्टॉल नहीं करूँगा क्योंकि दोस्तों मैंने इसको पहले से इंस्टॉल कर लिया है। और आप इसका लोगो देख लीजिए, ये 100,000 लोगों ने इसे डाउनलोड किया, 4.1 इसकी रेटिंग है। और मैं इसे अब ओपन करूँगा। ओपन। अब उसके बाद दोस्तों मेरे सामने काफ़ी ढेर सारी रिंगटोन इससे खुल गई हैं। ये देख लीजिए दोस्तों, SMS के लिए भी हैं और रिंगटोन के लिए भी। चलिए मैं कुछ प्ले करके दिखाता हूँ आपको। प्ले बटन पे क्लिक करिए इसके लिए। और जो भी रिंगटोन आपको पसंद आए उसको सेट करने के लिए ये 3 लाइन पे क्लिक कर दीजिए। अब दोस्तों इसमें 4 ये ऑप्शन खुल गए हैं। तो अगर आपको दोबारा प्ले करके श्योर होना है कि आपने वही रिंगटोन ओपन किया है तो इस पर आप क्लिक कर दीजिए प्ले बटन पे। प्ले बटन पे करने के बाद अगर आपको ये रिंगटोन पसंद आए तो आप ये इस पर क्लिक कर दीजिए। अब दोस्तों इसमें काफ़ी सारे ऑप्शन खुल गए हैं। रिंगटोन, नोटिफिकेशन, अलार्म और कॉन्टैक्ट्स। दोस्तों, पहला वाला रिंगटोन है, दूसरा वाला नोटिफिकेशन, तीसरा वाला अलार्म और चौथा वाला किसी आप एक फ़ोन नंबर पे आप सेट करना चाहते हो तो चौथे वाले से कर सकते हो। तो दोस्तों, काफ़ी बेहतर ये रिंगटोन का ऐप है। दोस्तों, इसको डाउनलोड कर लीजिए। दोस्तों, ये वीडियो कैसा लगा आपको? लाइक, कमेंट्स एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर कर लीजिएगा। और अगर आपने कर लिया है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। धन्यवाद। थैंक यू। गॉड ब्लेस यू। गुड बाय।